तो जद्दा मानो आज मंडे है और जद्दा में बारिश शुरू हो गई है, वो भी गर्द चमक के साथ और तेज़ हवा के साथ बारिश शुरू हो गई है। मज़ा आ रहा है इस टाइम पे। माशाल्लाह तबारक अल्लाह, अल-यौम फी मतर जद्दा, माशाल्लाह तबारक अल्लाह। तो मैं अभी घर आ गया हूँ, खूब नहाया हूँ, खूब एंजॉय किया, मज़ा आ गया। तो मैंने कहा चलें घर चल के सबसे पहले चेंज करते हैं और फिर बाकी की वीडियो आप लोगों को मैं दिखाता हूँ।